इस वीडियो के शुरू होने से पहले आप अपने हेडफोन्स या ईयरफोन्स ज़रूर लगा लें। मार्टिन पुलिस से भागता हुआ एक बिल्डिंग में घुसा और अपनी सांसों को थामकर वहीं बैठ गया। कुछ घंटों बाद जब उसे लगा कि पुलिस वहां से चली गई है तो उसने एक चैन की सांस ली और चोरी किए हुए नोटों से भरे बैग को अपने कंधे पर लटकाकर उस जगह का जायजा ले ही रहा था कि तभी उसे कॉरिडोर से एक आवाज़ आई। मार्टिन उस आवाज़ से काफ़ी डर गया। उसे लगा कि कोई पुलिस वाला उसका पीछा करता हुआ वहां तक आ गया था। उसने दबे पांव झांककर कॉरिडोर में देखा तो पूरे कॉरिडोर में कोई नहीं था। मार्टिन को यह महज उसका एक वहम लगा, लेकिन शायद मार्टिन नहीं जानता था कि कुछ ऐसा मार्टिन को ढूंढ चुका था जो इस दुनिया के होकर भी इस दुनिया के नहीं होते। कुछ देर बाद जब मार्टिन वहां से जाने लगा तो उसे एक बच्चे की आवाज़ सुनाई दी। अब मार्टिन को हालात कुछ और ही समझ आ रहे थे। उसने डरते हुए आवाज़ लगाई, कौन है वहाँ? लेकिन सामने से कोई जवाब नहीं आया। मार्टिन हिम्मत करते हुए उस कमरे के पास पहुंचा और झांककर उस कमरे में देखा, लेकिन पूरे कमरे में ना तो कोई इंसान ना इंसान की ज़ात। मार्टिन का हलक सूख चुका था क्योंकि उसने साफ साफ वो आवाज़ें सुनी थी। वो उस कमरे में देख ही रहा था कि अगले ही पल उसके पीछे से किसी ने उसे आवाज़ लगाई, अरे आप यहाँ क्या कर रहे हो? मार्टिन ने पलट कर देखा तो उसके पीछे एक नर्स खड़ी हुई थी, जिसने एक बार फिर से मार्टिन की तरफ देखते हुए कहा, अरे आप यहाँ क्या कर रहे हो? आपको पता भी है यहाँ जिंदा लोगों का आना मना है। मार्टिन ने उस नर्स की बदलती आवाज़ और चेहरे को देखकर वहाँ से उल्टे पांव भागा और भागते हुए उसका पैर सीढ़ियों से फिसला और मार्टिन सीधा बेसमेंट में जा गिरा। मार्टिन ने उठकर बाहर जाने का रास्ता ढूंढना शुरू किया ही था कि उसके पैर से कुछ चीज़ टकराई। उसने धीमी आती रोशनी में देखा तो उसके पैर के नीचे किसी इंसान की लाश थी और जब नज़र इधर उधर घुमाई तो चारों तरफ पूरे बेसमेंट में बस लाशें ही लाशें बिखरी थी और उसमें से ही किसी एक लाश के खांसने की आवाज़ आई। मार्टिन ने अपनी लड़खड़ाती हुई आवाज़ में पूछा, कौन हो तुम? क्या चाहिए तुम्हें? वो लाशें किन लोगों की थी? इसका जवाब मार्टिन की बात पूरी होने से पहले ही मार्टिन को मिल गया, और जवाब भी ऐसा जो किसी की भी रूह कपा दे। दरअसल जब मार्टिन चोरी करके छुपने के लिए जिस जगह गया था वो वेवरली हिल हॉस्पिटल था, अमेरिका के लुइसविल नामक जगह पर। सन 1910 में ट्यूबरक्लोसिस का इलाज करने के लिए इस हॉस्पिटल की स्थापना की गई, लेकिन वहाँ ट्यूबरक्लोसिस के पेशेंट्स का इलाज एक अलग ही तरीके से किया जा रहा था। वहाँ जो भी टीबी का पेशेंट आता, हॉस्पिटल की अथॉरिटी मिलकर उस पेशेंट को उस हॉस्पिटल के बेसमेंट में बिना इलाज किए जिंदा बंद करवा देती, उसकी मौत होने तक। और करीबन 10 साल के अंदर ही अंदर 10,000 से भी ज़्यादा लोगों की मौत उस हॉस्पिटल के बेसमेंट में हो गई। और जब ये बात सुर्खियों में आई तो उस हॉस्पिटल को बंद कर दिया गया, लेकिन उसके बाद से ही वहाँ उन लोगों की आत्माओं का बसेरा हो गया जिन लोगों की जान उस हॉस्पिटल के बेसमेंट में गई थी। अगर आपके पास भी कोई कहानी है तो आप अपनी कहानी मुझे इंस्टाग्राम पर भेज सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ऐसी ही कहानियों के लिए जुड़े रहिए पुरानी किताब के साथ।